नमस्कार दोस्तों। एक ऐसा सच जिसे जानकर हैरान रह जाओगे। ये बात आपको हिला देगी कि मुर्गा भी किसी देश का राष्ट्रीय पक्षी है। जैसे हमारे देश का राष्ट्रीय पक्षी मोर है, वैसे ही हर देश का एक विशेष राष्ट्रीय पशु या राष्ट्रीय पक्षी होता है। क्या आप उस देश का नाम जानते हैं जिस देश का राष्ट्रीय पक्षी मुर्गा है? नहीं जानते? तो चलिए चलते हैं जवाब की ओर। वैसे इसका जवाब है हमारा पड़ोसी देश श्रीलंका। यहाँ राष्ट्रीय पक्षी श्रीलंकाई जंगल फाउल यानी जंगली मुर्गी है। पहले इसे सीलोन जंगल फाउल कहा जाता था। यह पक्षी केवल श्रीलंका के विभिन्न वन क्षेत्रों में पाया जाता है। यह मुर्गे की एक प्रजाति है। आपको जानकर हैरानी होगी कि श्रीलंका के अलावा यूरोपीय देश फ्रांस का राष्ट्रीय पक्षी भी मुर्गा है। यहाँ एक किस्म के जंगली मुर्गे को राष्ट्रीय पक्षी बनाया गया है। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में भारत के राष्ट्रीय पशु का नाम लिखें। जानते हैं किस किस को पता है। धन्यवाद।